लोगों को प्राइस बता देता हूँ। ये 499 का है। तो हम बाहर निकालते हैं। ओके, ओ वाह, यहाँ पे लिखा है USB टू Type-C OTG अडाप्टर इंक्लूडेड। अडाप्टर की हम लोग बात करें तो एक अलग से अडाप्टर 100 रुपये 150 रुपये का आता है। वन को अरे अच्छा, उससे पहले OTG अडाप्टर भी देखना है अपने को। एक सेकेंड, OTG अडाप्टर कहाँ पे? ओह, ये रहा, ये देखिए। रुको पहले मेरे को कीबोर्ड निकालने दो। वाह, बात कर लेते हैं अपने कीबोर्ड की। अरे यार, RGB है और RGB जलाए ना, ऐसा हो नहीं सकता। फ्लैश लाइट बंद करो। लुक एट दैट। होता है इससे ये स्टैटिक रहता है और फंक्शन और अपना ब्राइटनेस वाली से ये ब्रीदिंग मोड में चला जाता है। तो आई गेस ये मोड काफ़ी कूल है। और अपने अगर मैं ज़ेब्रॉनिक्स के माउस को भी ऑन करके आपको दिखाऊं तो पूरा RGB वाला मज़ा है। लुक एट दैट। ओके, वाओ, कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।